वेलकम टू डेंजर केयर चैनल। डेंजर केयर चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज हम बहुत ही ख़ास वीडियो के साथ आपके खिदमत में हाजिर हुए हैं। जैसा कि आपको पता है कि सर्दियों का मौसम चल रहा है। सर्दियों के मौसम में जानवरों को नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और इस तरह की बहुत सी बीमारियां लग रही हैं। तो आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ख़ास होने वाली है। आज हम बात करेंगे गोट्स के बारे में, बकरियों के बारे में, शीप्स के बारे में, यानी कि भेड़ बकरियों के बारे में। तो इनको सर्दियों में जो नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी लगती है और हवा और गैस वगैरह हो जाती है, इसके लिए आज हम एक बहुत ही ख़ास और देसी नुस्खा लेके आए हैं जो बहुत ही कारआमद है और आजमूदा है। तो ये बहुत ही ख़ास नुस्खा है। ये आपको हम मुकम्मल तैयार करने का तरीका भी बताएंगे। तो चलते हैं हम गोट के पास और उसकी अलामात आपको दिखाते हैं। फिर हम नुस्खा तैयार करने के बारे में आपको बताएंगे। तो चलते हैं। ये गोट मक्खी चीनी नस्ल की गोट है और ये 3 मंथ की प्रेग्नेंट गोट है। आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि जो प्रेग्नेंट गोट्स होती हैं या प्रेग्नेंट शीप्स होती हैं, उनको ना तो इंसान कोई मेडिकल की कोई मेडिसिन दे सकता है, ना तो कोई एंटीबायोटिक दे सकता है और ना ही कोई बुखार की दवाई दे सकता है। क्योंकि अगर हम प्रेग्नेंट गोट्स को, प्रेग्नेंट बकरियों को या प्रेग्नेंट शीप्स को या भेड़ों को कोई एंटीबायोटिक या कोई मेडिसिन बुखार की देते हैं तो वो उनके लिए नुकसानदेह होते हैं। नुकसानदेह किस वजह से होती है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि एंटीबायोटिक जो है अगर उनको देंगे तो वो उनके बच्चे पर जो है वो असरअंदाज होती है, जिसकी वजह से प्रेग्नेंट गोट का या प्रेग्नेंट शीप का बच्चा जो है वो पेट के अंदर ही फोत हो सकता है। इसलिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही ख़ास देसी नुस्खा, जिसका ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट है, ना तो कोई इसकी जो है नुकसान है, और ये बहुत ही आजमूदा और बहुत ही ख़ास और आजमाया हुआ नुस्खा है। बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसकी ऑप्शन और इसकी चीज़ें जो इसमें इस्तेमाल होती हैं वो तफसीलन आपको बताते जाते हैं। ये है जी गुड़। ये इजीली आपको किसी भी दुकान से मिल जाएगा। गुड़ के बाद ये है अदरक, अदरक और ये है जी थोम। थोम के बाद जो है ये काली मिर्चें हैं, ये दिखा सकते हैं आप। काली मिर्चें, हल्दी और काला नमक, ये सब चीज़ें हैं जी। इनको आपने पीस के एक पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद हस्बे ज़ायक़ा गर्म पानी जो है उसके अंदर मिक्स करके जो आपकी गोट है आपने उसको ये पिला देना है। इसके साथ फ़ायदा क्या होगा, जिन बकरियों को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार है, ये जो है उसको जो है ना 2 दिन में ख़त्म कर देता है। बहुत ही जल्दी असरअंदाज होता है। इसका ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट है, ना तो ये प्रेग्नेंट गोट के बच्चों पे असरअंदाज होती है, और ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है। और दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि बकरियां जो है वो चारा भी अच्छे तरीके से खाती हैं, इनकी गैस वगैरह जो होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। तो चलें अब हम इस नुस्खे को तैयार करने का मुकम्मल तरीक़ाकार आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से ये नुस्खा तैयार किया जाता है। हाँ जी, तो नाजरीन, ये अब हम नुस्खा तैयार करने लगे हैं आप लोगों के सामने। ये आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास इसको मिक्स करने के लिए ये दोहरी डंडा है। तो ये है सबसे पहले अदरक। अदरक को जी हम इसके अंदर डाल के बनाने लगे हैं। ये जी आप लोगों के सामने तैयार कर रहा हूँ। नुस्खा बहुत ही ख़ास है। ये भेड़ बकरियों के लिए बहुत ही ज़रूरी है सर्दियों के मौसम में। एक तो इस नुस्खे के इस्तेमाल से इनको सर्दी नहीं लगती, दूसरा सर्दी लगी हुई हो जिनको, वो उनको अगर पिलाएं तो उनकी सर्दी ख़त्म हो जाती है। बहुत ही ख़ास नुस्खा है ये। दूसरा, इस नुस्खे के इस्तेमाल से नज़ला ज़ुकाम अगर बकरियों को लगा हुआ है तो वो, ये अदरक के बाद जी हम अब गुड़ जो है ये हम ऐड करने लगे हैं। ये देखें जी, ये गुड़ है।
गुड़ को हमने ऐड कर लिया है। इसी तरह हम आगे देखें जी, ये लहसुन है, इसको थोम भी कहते हैं, ये हम ऐड करने लगे हैं। लहसुन भी हमने ऐड कर लिया है जनाब। इस नुस्खे के इस्तेमाल से नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बकरियों की हवा वगैरह, गैस वगैरह सब ख़त्म हो जाती है। बुखार और नज़ले ज़ुकाम के लिए ये नुस्खा बहुत ही ख़ास है। इस तरीके से इसे हमने तैयार करना है। अदरक और थोम को अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि जब ये हम गोट को पिलाएं तो वो इजीली जो है वो पी ले। ये देखें जी, अब आपके सामने एक पेस्ट बन चुका है। ये देख सकते हैं आप, अदरक, लहसुन, थोम और गुड़ हमने इसके अंदर डाल दिया है और इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं। नाज़रीन, बहुत ही ज़बरदस्त और आजमाया हुआ ये नुस्खा है। इसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह गोट का नज़ला ज़ुकाम जितना भी पुराना है, जितना भी लगा हुआ है, वो ख़त्म हो जाता है। ख़ासकर ये नुस्खा प्रेग्नेंट गोट्स के लिए बहुत ही ख़ास है, क्योंकि प्रेग्नेंट गोट्स जो होती हैं उनको कोई भी एंटीबायोटिक या कोई भी किसी किस्म की मेडिसिन जो है वो नहीं दे सकते। क्योंकि अगर हम प्रेग्नेंट गोट को किसी किस्म की कोई मेडिसिन या किसी किस्म का भी कोई एंटीबायोटिक देंगे तो इसके इस्तेमाल से उसके पेट के अंदर बच्चे जो हैं उनकी डेथ होने का ख़तरा होता है। तो इसलिए ये देसी नुस्खा आप प्रेग्नेंट गोट को दे सकते हैं। इसका ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट है और ना ही इसका कोई आपको नुकसान है जी। ये तैयार हो चुका है, ये कैमरामैन आप दिखाएं ज़रा। अब हम इसके अंदर काला नमक, ये देखें, काला नमक, काली मिर्चें और हल्दी जो है वो हम इस मिक्सचर के अंदर ऐड करने लगे हैं। ऐड कर दिया है। अब हम इसको जो है अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखें जी, इस तरह का ये पेस्ट बन जाएगा। और इस नुस्खे का एक और भी इस्तेमाल है, ये आप अपने परिंदे अगर आपने कोई रखे हुए हैं, जिस तरह के मुर्गियां हो गई और यहाँ कोई तोते वगैरह हैं, उनको भी ये आप इस्तेमाल करवा सकते हैं, उनको अगर बुखार है या नज़ला है। चल ये इस नुस्खे से इस्तेमाल से, इस नुस्खे के इस्तेमाल से बकरियों को जो खांसी आती है और बकरियों का जो हाजमा ख़राब होता है वो भी ये दुरुस्त करता है, गैस को ख़त्म करता है और नज़ला ज़ुकाम को ख़त्म करता है। इस नुस्खे का इस्तेमाल आप परिंदों में भी कर सकते हैं, जैसे कि मुर्गियां हैं या आपके पास मुर्गे हैं, अगर उनको नज़ला ज़ुकाम लगा हुआ है तो आप उनको भी ये नुस्खा इस्तेमाल करवा सकते हैं। ये देखें जी, एक पेस्ट बन रहा है, बहुत ही ख़ास किस्म का ये नुस्खा आप लोगों के सामने हम तैयार कर रहे हैं।
ये सिर्फ और सिर्फ डेंजर केयर चैनल ही है जो आपको इस तरह के नुक्साजात, देसी नुक्साजात बताता है, जिनका ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट होता है और ना ही कोई नुकसान होता है। ये देखें जी, ये आपके सामने अब एक पेस्ट बन चुकी है, एक मुकम्मल नुक्सा तैयार हो चुका है। ये देखें, कैमरामैन ये दिखाएं ज़रा इधर। ये तो नाजरीन आपके सामने एक पेस्ट बन चुका है, एक नुक्सा हमारा ये तैयार हो चुका है। अभी हम गर्म पानी करेंगे, गर्म पानी के अंदर मिक्स करके तो फिर ये हम आपके सामने बकरी को पिलाने का जो है नाजरीन, ये हमने आप थोड़ा सा पानी गर्म किया है। पानी गर्म करने के बाद ये हम इसके अंदर ऐड करेंगे। इस तरीके से हमने ऐड करना है हस्बे ज़ायक़ा। ये तकरीबन 2 सिरिंजें जो है हमने गोट को 60 सीसी 60 ml वाली पे लानी है। ये एक जो है ना मिक्सचर आप देख सकते हैं, ये इस तरीके का जो है ना, इधर करें, ये इस तरीके का एक जो है मिक्सचर जो है वो तैयार हो जाएगा। ये देखें, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा मिक्सचर तैयार हुआ है। ये एक सिरप नुमा बन गया है जो हमने गोट को जो है अभी पिलाना है। पानी डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करके फिर हमने जो है ये गोट को पिलाना है। ये देखें जी, अच्छे तरीके से मिक्स हमने कर लिया है। इस तरीके से हमने मिक्स करना है, अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। ये जी मिक्स हो चुका है। अब हम ये फिल करेंगे। ये दिखाएं जी, इस तरीके से हमने जो है ये फिल करना है। जी तो नाजरीन, ये मिक्सचर हमारे पास तैयार हो चुका है। इसको हमने अब इस सिरिंज के अंदर फिल करना है और गोट को पिला देना है। ये जो है हमने तैयार कर ली है। ये सिरिंज के आगे जो एक होल होता है उसको हमने काट दिया है, क्योंकि मिक्सचर जो होता है वो बहुत ही गाढ़ा होता है, वो सिरिंज के अंदर अच्छे तरीके से जो है ना फिल नहीं होता। तो इसको आगे से काट के सुराख को बड़ा कर लेना है ताकि जो है ना ये इजीली सिरिंज के अंदर फिल हो जाए। तो ये देखें आपके सामने हम इसको फिल कर रहे हैं, तो ये इजीली फिल हो गया है। ये 60 ml की सिरिंज है, 60 ml की। ये एक खुराक बननी है 60 ml की। ये 3 डोज जो है ना एक दिन में आपने देनी है बकरे को, सुबह दोपहर और शाम। तो ये अब जो है हम एक डोज आप लोगों के सामने गोट को जो है वो देने लगे हैं। ये आप चलते हैं गोट को। जी तो नाजरीन, ये हम आप देख सकते हैं, गोट के पास आ सकते हैं। ये देखें, गोट को हल्का हल्का नज़ला लगा हुआ है, जिसकी वजह से ये हम आप गोट को पिलाने लगे हैं। गोट को जो है ये पिलाने का एक तरीका कार होता है। ये डायरेक्ट ही जो है गोट के मुंह में आपने जब डालनी है तो रूट कट के तरह डालनी है। ये सीधा जो है सांस वाली नाली की तरफ नहीं कर देनी। इसका जो सिरिंज का जो मुंह होगा वो एक साइड पे, यानी कि दांतों वाली साइड पे रखना है, वो ताकि आहिस्ता आहिस्ता मेडिसिन जो है वो गोट इनहेल करे। जी जी तो नाजरीन, ये देखें, ये हमने गोट को पिला रहे हैं। इस तरीके से जो है ना गोट को ये पिलानी है। लगा से लगा, छोड़ दे छोड़ दे। जी तो नाजरीन, ये गोट को हमने एक डोज दे दी है।
3 डोज देनी है एक दिन में, सुबह दोपहर और शाम। इसी के साथ हम आप लोग दोस्तों से इजाज़त चाहते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।